हाय फ्रेंड्स। आजकल सबको कफ, ड्राई कफ, खांसी, सर्दी, जुकाम सबको हुआ है। तो आप ये हम हर तरह का सिरप ट्राई कर रहे हैं, होम रेमेडीज़ भी ट्राई कर रहे हैं। तो आइए, हमने ये एक सिरप बनाया है जिसको हम होम रेमेडी कह सकते हैं। ऑल्सो ये बहुत ही अच्छा है क्योंकि इसमें केवल दो चीज़ों से बना हुआ है। ये पहला है अदरक, जिसको हमने कूच लिया है और कूच कर उसका रस निकाल लिया है। और दूसरा हमने लिया है हनी। आप कोई भी हनी ले सकते हैं। और दोनों को इक्वल मात्रा में, बराबर ही मात्रा में मिला के अच्छे से मिक्स करना है। तो आपको ये मिलेगा। ये दिस इज़ एक्चुअली वेरी सिमिलर टू व्हाट यू टेक, लाइक कफ ड्रॉप्स जो होता है ना, जो हम लेते हैं मार्केट में शॉप से। बट ये है कि ये ईजिली घर पे अवेलेबल होता है। अदरक तो मोस्टली सबके घरों में होता है और हनी भी लोग रखते ही हैं। तो मैं और हमारा पूरा फैमिली यही यूज़ कर रहे हैं फ़िलहाल। आपसे भी रिक्वेस्ट करती हूँ, आप ये ट्राई करें और हमें बताएं। थैंक यू सो मच।